अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये एक एफ&डी का स्पीकर आया हुआ है, चेक कर लें। तो ये जैसे इसका शू लगाते हैं ये शोर करने लग जाता है। तो इसका क्या इशू है ये भी बताते हैं आपको। सबसे पहले इसका शू लगाते हैं, चेक कर लें इसका शोर। तो इसका मसला भी हल करते हैं, किस तरह और क्या इशू है इसका, तो इस वीडियो में आपको दिखाएंगे। सबसे पहले आपने इसका ये कवर खोल लेना है और ये सर्किट सारा खोल लेना है, वॉल्यूम वगैरह ये सारा खोल के यहाँ पर ये सारा सर्किट ओपन कर लेना है आपने। अच्छा, तो ये सर्किट हमने खोल लिया है सारा, इसका नट वगैरह सब खोल लेंगे। इधर भी पेच लगे होते हैं, ये भी आपने खोल लेने हैं। सर्किट को आपने निकाल लेना है और कोई काम आपने नहीं करना। सबसे पहले आपने ये वॉल्यूम चेंज कर लेना है, जो बेस वाला वॉल्यूम है। यहाँ पर देख ले, ये बेस वाला वॉल्यूम है। सबसे पहले आपने यही चेंज कर लेना है वॉल्यूम, और फिर दोबारा से फिट करके चेक कर ले, इंशाल्लाह आपका साउंड बिल्कुल ओके होगा। क्योंकि ये जो इशू करता है ये वॉल्यूम करता है, ठीक है। और वॉल्यूम है भी काफ़ी पुराना, आप देख रहे हैं काफ़ी मिट्टी इसमें जा चुकी है, गंद भी है। सबसे पहले इसको चेंज करेंगे क्योंकि आईसी वगैरह हर चीज़ सही है, ऑडियो वगैरह करता है। तो चलो वॉल्यूम चेंज करते हैं, फिर फिट करके भी आपको चेक करवाते हैं। तो ये वॉल्यूम हमने निकाल दिया। इसका सिंपली नॉर्मल वॉल्यूम है B50 के, ठीक है। ये मार्केट में आम मिल जाता है, तो आपने यही चेंज कर लेना है। अब इसको हम चेंज करते हैं। तो ये दूसरा वॉल्यूम हम ले आए B50 के, ये इसका पुराना वॉल्यूम है और ये नया वॉल्यूम है। और नया वॉल्यूम अभी यहाँ पर फिट करते हैं। ये वॉल्यूम बिल्कुल लग गया। इसके ऊपर हमने ये जो इसके ऊपर वायर लगी हुई है अर्थ के लिए, यानी कि ऑडियो के साथ थोड़ा सा कभी कभी शोर आता है, वो हम यहाँ से लगा लेंगे। इसकी ये जगह बनी हुई है, ये देखें, यही वायर यहाँ पर इसके ऊपर सोल्ड कर लेंगे। फिट करते हैं। अच्छा दोस्तों, तो ये हमने फिट कर लिया, देखिए आपके सामने है। इसको अभी शू लगाते हैं, इसका चेक करते हैं। ये करंट भी आ गया, ये देखिए बिल्कुल ऑन है, कोई शोर वगैरह कोई चीज़ भी नहीं है। अभी इसका ब्लूटूथ कनेक्ट करके भी आपको चेक करवाते हैं। तो ये चेक कर ले, ये बिल्कुल चालू है साउंड, कोई शोर वगैरह नहीं है। देखे ये देखे ये बिल्कुल साउंड ओके हो गया है। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि और भी मज़ीद इस तरह वीडियोज़ आप तक पहुँचे। थैंक यू।